होली का त्योहार पूरे शहर में बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा था। हर गली, हर मोहल्ला रंगों से सराबोर था। ढोल की थाप, बच्चों की हंसी और गुलाल की खुशबू हवा में घुली हुई थी। इसी रंगीन माहौल के बीच सरू, तारा और अनिका की कहानी शुरू होती है। तीनों बचपन की पक्की दोस्त थीं, लेकिन उनके स्वभाव बिल्कुल अलग थे। सरू बहुत शरारती और मस्ती करने वाली लड़की थी। उसे होली का त्योहार सबसे ज्यादा पसंद था क्योंकि इस दिन वो खुलकर मस्ती कर सकती थी। दूसरी तरफ तारा थोड़ी समझदार और शांत स्वभाव की थी। उसे ज्यादा शोर शराबा पसंद नहीं था, लेकिन दोस्तों के साथ त्योहार मनाना उसे अच्छा लगता था। वहीं अनिका बहुत भावुक और खुशमिजाज लड़की थी। उसे दोस्तों के साथ बिताया हर पल यादगार लगता था। सुबह का समय था, सूरज की हल्की किरणें गली में फैल रही थीं। लोग अपने अपने घरों से बाहर निकलकर रंगों की तैयारी कर रहे थे। सरू तो सुबह से ही पूरी तरह तैयार थी। उसने रंगों की बड़ी बड़ी पिचकारियां और गुलाल के पैकेट इकट्ठे कर लिए थे। उसकी आंखों में शरारत साफ दिखाई दे रही थी। वह सोच रही थी कि आज वह अपनी दोनों सहेलियों को ऐसा रंग लगाएगी कि वे कभी भूल नहीं पाएंगी। उधर तारा अपने घर के आंगन में खड़ी होकर यह सोच रही थी कि आज होली कैसे मनानी है। उसे डर था कि सरू जरूर कोई बड़ी शरारत करने वाली है, लेकिन फिर भी वह मन ही मन मुस्कुरा रही थी क्योंकि उसे पता था कि सरू की मस्ती के बिना होली अधूरी लगती है। थोड़ी देर बाद अनिका भी अपने घर से बाहर आई। उसने सफेद रंग का सूट पहना हुआ था जो होली के रंगों के लिए बिल्कुल सही था। जैसे ही वह गली में आई, सरू ने दूर से ही उसे देख लिया। उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कान आ गई। वह चुपके चुपके पीछे से आए और अचानक गुलाल का पूरा मुट्ठी भर रंग अनिका के चेहरे पर लगा दिया। अनिका एक पल के लिए चौंक गई, लेकिन फिर जोर जोर से हंसने लगी। उसने भी जवाब में सरू के ऊपर रंग डाल दिया। दोनों की हंसी से पूरा माहौल गूंज उठा। तभी तारा वहां पहुंची। उसने देखा कि सरू और अनिका पहले ही पूरी तरह रंगों में डूब चुकी हैं। वह थोड़ा पीछे खड़ी होकर मुस्कुरा रही थी, लेकिन सरू कहाँ मानने वाली थी। वह धीरे धीरे तारा की तरफ बढ़ी। तारा को अंदाजा हो गया कि अब उसकी बारी आने वाली है। जैसे ही सरू ने रंग लगाने के लिए हाथ बढ़ाया, तारा ने तुरंत उसका हाथ पकड़ लिया। वह हंसते हुए बोली, रुको सरू, इतनी आसानी से मुझे रंग नहीं लगा पाओगी। सरू और तारा के बीच हल्की फुल्की नोकझोंक शुरू हो गई। सरू बार बार रंग लगाने की कोशिश करती और तारा उसका हाथ पकड़कर रोक देती। आसपास खड़े लोग भी यह नज़ारा देखकर हंसने लगे। अनिका ये सब देखकर बहुत खुश हो रही थी। उसे लग रहा था कि यही तो असली होली है, दोस्ती, हंसी और मस्ती से भरी हुई। कुछ ही देर में सरू ने अचानक चालाकी से तारा के गाल पर रंग लगा दिया। तारा एक पल के लिए हैरान रह गई, लेकिन फिर उसने भी जवाब में सरू को पूरा रंगों से भिगो दिया। अब तीनों सहेलियां पूरी तरह रंगों में डूब चुकी थीं। उनकी हंसी, शरारत और दोस्ती देखकर गली के बाकी लोग भी खुश हो रहे थे। अनिका के लिए यह पल बहुत खास था। वह हमेशा चाहती थी कि उसके दोस्त हमेशा ऐसे ही खुश रहें। उसने सोचा कि जिंदगी में ऐसे ही छोटे छोटे पल सबसे ज्यादा मायने रखते हैं। जब दोस्त साथ हों, हंसी हो और दिल में कोई गिला शिकवा न हो, तब हर त्योहार और भी खूबसूरत लगने लगता है। होली का रंग धीरे धीरे पूरे दिन चलता रहा। तीनों सहेलियां कभी एक दूसरे पर रंग डालती, कभी पानी की पिचकारी चलाती और कभी ढोल की थाप पर नाचने लगती। आसपास के लोग भी उनके साथ शामिल हो गए। पूरा माहौल खुशियों और रंगों से भर गया। दिन ढलने लगा तो तीनों दोस्त थककर एक जगह बैठ गईं। उनके कपड़े रंगों से भरे हुए थे और चेहरे पर थकान के साथ साथ मुस्कान भी थी। तारा ने हंसते हुए कहा, सरू, आज तो तुमने सच में होली की धज्जियां उड़ा दी। सरू ने भी मजाक में जवाब दिया, अरे होली है ही मस्ती के लिए। अनिका चुपचाप दोनों को देख रही थी। उसके दिल में बहुत खुशी थी। उसने कहा, मुझे आज बहुत अच्छा लगा। तुम दोनों के साथ हर त्योहार खास बन जाता है। तीनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और मुस्कुरा दी। उस दिन की होली सिर्फ रंगों की नहीं थी, बल्कि दोस्ती, खुशी और यादों की होली थी। सरू की शरारत, तारा की समझदारी और अनिका की खुशी ने उस दिन को हमेशा के लिए यादगार बना दिया। तीनों ने वादा किया कि हर साल वे इसी तरह साथ में होली मनाएंगी और अपनी दोस्ती के रंग कभी फीके नहीं पड़ने देंगी।